ना। तो हाय, वेलकम बैक टू माय चैनल, आपका दोस्त और वीडियो में फुल जोश। तो आज का वीडियो होने वाला है छींकने वाला प्रैंक। तो देख सकते हो हाथ में है शैम्पू। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और मज़ेदार होने वाला है। आप लोग वीडियो देखो, मैं मिलता हूँ वीडियो के एंड में। अच्छा बात नहीं है। तो रुमाल दीजिए ना। इतने तेजस्वी लोग हैं। आंटी थोड़ा टिश्यू दीजिए ना, गंदा लग गया। दीजिए ना आंटी, थोड़ा टिश्यू दीजिए ना। रुमाल रुमाल चाहिए ना, दीजिए ना थोड़ा। गंदा लग गया, दीजिए ना। अबे साले, जब छी गंदा लग गया। पानी है तो दीजिए ना, थोड़ा डाल दीजिए ना। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। ओ बुनू, थोड़ा पोछने के लिए दीजिए ना। पोछना है नाक का, ये क्या है? नाक से निकल गया, थोड़ा दीजिए ना। पोछने के लिए रुमाल दीजिए ना, दीजिए ना। आपका उठना से पोछ लो, दुपट्टा से। नाक का निकला होगा। हरामी हो बेटा। दो ना थोड़ा। अच्छा बात। आपका दुपट्टा से पोछ दो ना, दीजिए ना। और गंदा नहीं है तो गंदा दो ना थोड़ा, कुछ नहीं होगा, दो ना। गजब बेइज्जती। ओह मैडम, थोड़ा टिश्यू दीजिए ना, ये लग गया। दीजिए ना थोड़ा टिश्यू। अभी हाथ से आया ना। कुछ का अच्छी आंटी, थोड़ा दीजिए ना पोंछने के लिए। रुमाल दीजिए ना थोड़ा। नाक का निकल गया, दीजिए ना थोड़ा। क्या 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 चाहिए, क्या किस चीज की जरूरत है तुझे? दीजिए ना, दुपट्टा से पोंछ दीजिए ना थोड़ा, क्या होगा। जनता माफ नहीं करेगी। टिश्यू दीजिए ना थोड़ा। बकचोदी मुझे समझ में नहीं आ रही है ना। रुमाल दीजिए ना, रुमाल। एक गंदा लग गया। टिश्यू दीजिए ना। आपने लापरवाही का नतीजा है। हमारे पास नहीं। थोड़ा टिश्यू दीजिए ना दीदी, गंदा लग गया। आपके पास है दीदी टिश्यू? हाय हाय, इतना सुकून। ओ भैया थोड़ी, ओ भैया थोड़ी ये रुमाल दीजिए ना, पोंछना इसको। अच्छा बात नहीं दीजिए ना। ओह दीदी, थोड़ा टिश्यू दीजिए ना। कितना करके भैया ये? 100 रुपीज जो भी लगा 100। सब 100। अरे शेर यार। ओह दीदी, थोड़ा टिश्यू दीजिए ना। थोड़ा नाक से निकला थे। सॉरी।
दीदी थोड़ा दीजिए ना टिश्यू, नाक का ये गिर गया, दीजिए ना, रुमाल दीजिए ना फिर। आंटी थोड़ा टिश्यू दीजिए ना, गंदा लग गया। दीजिए ना थोड़ा टिश्यू, टिश्यू टिश्यू, अरे गंदा लग गया। मजा आया। भाई यहाँ पे क्या हो रहा है? भाई यहाँ पे क्या हो रहा है भाई? आंटी थोड़ा टिश्यू दीजिए ना, आंटी थोड़ा टिश्यू दीजिए ना, थोड़ा टिश्यू दीजिए ना। ओह दीदी थोड़ा टिश्यू दीजिए ना, दीदी दीजिए ना थोड़ा टिश्यू। तो कैसे हो आप लोग? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो कैसा लगा मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना। और वीडियो का कौन सा पार्ट आप लोगों को अच्छा लगा है कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन ऑल पे प्रेस कर देना, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचे। तो अभी के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर, लव यू ऑल। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।